जय गौ माता, जय द्वारकाधीश। दाताश्रीना तरफथी आज राधे राधे अन्न क्षेत्र में खमण एवं पवा बटेकानी प्रसादी है। जन्मदिवसना निमित्ते जय गौ माता, जय द्वारकाधीश। दाताश्रीनो खूब खूब आभार, खूब खूब धन्यवाद। जोई शकाय छे राधे राधे अन्न क्षेत्र में आज આપણે प्रसादी रूपे अन्न क्षेत्र में खमणनी प्रसादी है, पवा बटेकानी प्रसादी है आज। जय गौ माता, जय द्वारकाधीश। बोलो ओमकार महादेव की जय। જોઈ શકાય છે દાતાશ્રીના તરફથી આજે ઓમકાર મહાદેવને થાળ ધરવામાં આવેલ છે। બોલો ઓમકાર મહાદેવ કી જય।